माँ नु कर दे, लाइक कर दो, लाइक कर दे। और मेरी माँ भी उठ रही है। मेरी माँ तो जल्दी उठ जाती है 4-5 बजे। माँ गुड मॉर्निंग। माँ हाँ। और आज क्या बना दी बेबे तूने? कॉफी बना दी। आज मेरी माँ के लिए कॉफ़ी बना दी है। आज मेरी माँ कॉफ़ी पिएगी। तो चलो मेरी माँ को झूले में बैठाते हैं। आजा माँ, बैठ जा। ये झूला स्पेशल मेरी माँ का है। दिन में बच्चे बैठते हैं, सुबह सुबह मेरी माँ बैठती है। इन पेड़ पौधों की ताज़ा हवा, शुद्ध ऑक्सीजन। इसलिए यहाँ पे बैठा जाते हैं मेरी माँ को। अरे अरे ये जगह है बबली की है, रोज यहीं पे बैठ जाती है बबली। माँ ऐसे बोल दे, सब्सक्राइब कर दे। मैंने कहीं कर लिया। बोल दे माँ, सब्सक्राइब कर दे। ये कहते भाई देख लिया करो वीडियो। देख लिया भाई वीडियो। हाँ अब सब्सक्राइब कर दो। सब्सक्राइब सब्सक्राइब कर दो। भाई मना ना बोल तो दे भाई, और सब्सक्राइब। चाय पी लूंगी बैठी सो। कहते कॉफी है माँ, कॉफी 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 है, टॉफी को नहीं माँ, कॉफी। कॉफी माँ नु कर दे, लाइक कर दो, लाइक कर दे। शेयर कर दो भाई मना ना कर तो दे माँ, सब्सक्राइब कर दो। ऐसे बोल दे, सब्सक्राइब कर दे भाई। सब्सक्राइब हाँ सब्सक्राइब कर दे। हाँ। सब्सक्राइब कर दे भाई। और गोरू सनी चल रहा है। गोरू गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग गोरू, गुड मॉर्निंग। इतना प्यारा है गोरू। और शिखा कर रही है एक्सरसाइज, और उधर कोयल बोल रही है। और आज बनेगी टिंडे की सब्जी। When I see you dancing, I'm like, hola, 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 hola. With your move fancy, make me wanna hola, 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 hola. I got your attention, spending that move. तो वंश की लाइव क्लास आ रही है, देखो। तो अभी नानी को पानी पिलाएंगे और कोको को भी पानी पिलाएंगे। और गौरव भी पानी पिएगा। तो नानी ने पानी पी लिया है, कोको पानी पिएगी। तो कोको ने पानी पी लिया है, तो गौरव को हम खड़ा नहीं करेंगे, बाद में पी लेगा पानी। ये रहने दे बेटा, रहने दे, बाद में पी लेगा पानी। तो गौरव बाद में पी लेगा पानी। और गौरव खड़ा हो लिया है, अभी पिएगा पानी। तो वंश की अभी भी क्लास थी, ऑनलाइन क्लास लेके आया है वंश। अभी रेसिस हो गई है। ये जो घोंसला दिख रहा है फ्रेंड्स, इस घोंसले के अंदर एक चिड़िया रहती है। तो 2 चिड़िया और आ गई बाहर से इसको भगाने के लिए। तो वंश ने बोला मेरे को, पापा जी एक या 2 घोंसले और बना दो। तो अभी बनाएंगे 2 घोंसले और फिर लगाएंगे। कोरोना टाइम है, कहीं बाहर तो जा नहीं सकते, तो यहीं पे रह के काम करेंगे, घोंसले बनाएंगे। तो अभी भूख लग रही है, तो पहले खाएंगे चने और फिर बाद में बनाएंगे घोंसले। शाम का टाइम हो गया है और शिखा भी चने खा रही है। तो अभी मेरे पापा घोंसला बना रहे हैं, क्योंकि जो चिड़िया थी वो दूसरी चिड़िया को भगा रही थी, वो उसी के घोंसले में बैठी थी। ये मेरे पापा ने पहले से घोंसला बना रखा है और अब दूसरा बना रहे हैं।
पापा सीढ़ी लेके आ रहे हैं। तो अभी सीढ़ी लगाएंगे वहाँ पे। छोटे वाला लगाए बड़े वाला लगाए बेटा? मेरे को नहीं पता है? नहीं पता। छोटे वाला लगा देते हैं। और इस घोंसले को लगाएंगे वहां पे। तो फ्रेंड्स फाइनली हमने 4 घोंसले लगा दिए घर पे। एक यहाँ पे लगा दिया है, एक यहाँ पे, एक यहाँ पे, वहां पे। तो गाइज आज का व्लॉग कैसा लगा कमेंट करके बताना, एंड शेयर कर देना, सब्सक्राइब कर देना एंड कमेंट कर देना। इसी के साथ मैं आपको मिलता हूँ नए व्लॉग में, तब तक के लिए बाय। When I see you dancing, I'm like, hola, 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 hola. With your move fancy, make me wanna holla.